अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 7, वेलकम टू योर लेक्चर ऑफ इंग्लिश। दिस इज़ योर टीचर आयशा सलीम एंड इट्स योर लेक्चर नंबर 15 एंड टुडे इज़ 21st of May 2021 फ्राइडे। स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर ग्रामर यूनिट्स। ओके, आई होप दैट यू आर ऑल आर फेमिलियर with the grammar units because we have done some of them in class 6 also. So today we are going to start grammar units of class 7 and we are going to start with lesson number 12. Okay, so open your book and in this video today we are going to do all the explanation of this chapter. Okay, we are not going to do any exercise today. So open your book and hold your pencils in your hands. It will be better for you if you will hold your pencils and you will write some important things on your book. So it will be helpful for you all. Open page number 157. You will see your lesson number 12. First of all, as always, you all have to put date and day on the top. Okay, don't forget to write your date and day on the top of the page. So let's start. Lesson number 12, model auxiliaries, shall, should, will and would. Students, if you will turn some of your more pages of your book, you will see one more chapter of model auxiliaries, that is lesson number 13. Okay, you will see some more model auxiliaries there, and in this chapter we will only deal with shall, should and will and would. Understood? So let's start. First of all, the main thing I would like to tell you about model auxiliaries is that it has two or three names. Okay, we can say model auxiliaries, a helping verb, auxiliary verbs and model auxiliaries. Okay, इसके तीन नाम हैं। आप इसको model auxiliaries भी बोल सकते हो, आप इसको model verbs भी बोल सकते हो, auxiliary verbs भी बोल सकते हो और helping verb भी। और helping verb का name आपने commonly बहुत सुना होगा, ठीक है। सो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, model auxiliaries भी बोलते हैं, ठीक है। एंड इन दिस चैप्टर विल डील विद दीज फोर model auxiliaries, shall, should, will एंड would. Okay, we'll discuss about the uses of these model auxiliaries in this chapter. So let's start from here. First of all, in this paragraph, you will see the introduction of auxiliary verbs, that why we use auxiliary verbs, why what is the use of these verbs in a sentence and what is the importance of these verbs in a sentence. Okay, so let's start. Auxiliary verbs are helping verbs. Underline this line. Okay, I have tell you earlier that auxiliary verbs are also called helping verbs. Auxiliary verbs are helping verbs used with other verbs. Okay, यहाँ पर वो बता रहे हैं कि auxiliary verbs वो helping verbs होती हैं जो कि दूसरे verbs के साथ use होती हैं। कौन से दूसरे verbs? जो हमारी main verb होती है। Understood? To help them convey particular meaning. और वो किस लिए use होती है? ताकि हमें जो भी हमारा sentence है उसका particular meaning समझ में आ जाए, वो हम तक पहुंच जाए उसका मीनिंग। मॉडल ऑक्सिलरीज आर ट्रू ऑक्सिलरीज इन द सेंस दैट दे एग्जिस्ट ओनली इन एसोसिएशन विद अदर वर्ब्स। ओके, व्हाई वी हैव यूज्ड मॉडल ऑक्सिलरीज? यस, वी हैव यूज्ड मॉडल ऑक्सिलरी, वी हैव टू यूज मॉडल ऑक्सिलरीज बिकॉज दे हैव सम एसोसिएशन विद अदर वर्ब्स। अंडरस्टूड? इफ विल नॉट यूज एनी मॉडल ऑक्सिलरी और एनी हेल्पिंग वर्ब, द मीनिंग ऑफ द पर्टिकुलर मीनिंग ऑफ द सेंटेंस will not be helpful for us. Okay, the sentence will not be helpful for us and the जो उसका particular meaning है वो हम तक पहुँचेगा ही नहीं, ठीक है। अब वो कौन सी हैं model auxiliaries? They are shall, should, will and would, can, could, may, might, must, ought, to. And I have tell you that I have told you that in this chapter we'll deal with shall, should and will, would only. In the next chapter, lesson number 13, we'll deal with can, could, may, might, must and ought to. Okay, they should all be used with the root form of the main verb, whether to indicate the simple present or the simple past tense. Underline this line.
यहाँ से हमें सही पता लग रहा है कि मॉडल ऑक्सिलरी का की सेंटेंस में इम्पॉर्टेंस क्या है. ठीक है, द टेंस इज एक्सप्रेस्ड बाय द ऑक्सिलरी नॉट बाय द मेन वर्ब. अंडरलाइन दिस लाइन ऑल्सो. अब आपको समझ आएगा कि मॉडल ऑक्सिलरी का जो है मेन काम क्या होता है सेंटेंस के अंदर. उसका मेन काम ये होता है कि उसी से हमें पता लगता है, वही इंडिकेट करता है, मॉडल ऑक्सिलरी ही इंडिकेट करता है कि ये कौन सा सेंटेंस है, विच टाइप ऑफ टेंस इज दिस, और इट इज़ अ सिंपल प्रेजेंट, और इट इज़ सिंपल पास्ट, और विच टेंस इज दिस. ठीक है, मतलब आप खुद गौर करें, जो आप लोगों ने टेंसेस सीखे हुए हैं, मैंने आप लोगों ने प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़े हैं, मैंने भी आपको इंडेफिनिट टेंसेस करवाए हैं. सो अगर हम लोग इवन हम लोगों ने एक्टिव पैसिव्स भी किए हैं, सो उसमें मॉडल ऑक्सिलरीज का कितना काम है. लाइक आप खुद देखें, हेल्पिंग वर्ब अगर ज़रा सा भी चेंज होता है एक्टिव पैसिव में तो टेंस चेंज हो जाता है. ठीक है, इफ़ यू रिमेंबर कि मैंने आप लोगों को रूल्स बताए थे एक्टिव पैसिव्स के, तो उसमें अगर आपको याद हो, जब हम लोगों ने जो मेन रूल्स थे वो तो हमारे सेम थे, बट कुछ जो है हम लोगों ने जो चेंजिंग की थी, जो चेंजिंग हुई थी वो सिर्फ हेल्पिंग वर्ब से हुई थी. सो उसी से हमें इंडिकेशन हुई थी कि ये प्रेजेंट टेंस है, पास्ट है या फ्यूचर है. सो इन अ सेंटेंस ये जो इम्पोर्टेंस है मॉडल ऑक्सिलरी की, वो यही है कि उसी से हमें पता लगता है कि ये कौन सा टेंस है. ठीक हो गया, और उसी से हमें एक्सप्रेस होता है कि ये जो है हमारा विच टेंस इज दिस. ओके, सो आई होप आपको मॉडल ऑक्सिलरी का यूज़ और उसकी इम्पोर्टेंस के बारे में अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी. सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडेज टॉपिक, शैल एंड शुड. लेट्स स्टार्ट विद शैल एंड शुड. विल डील विद इट्स यूजेस हियर. ओके, ओपन योर बुक्स विद मी एंड लुक एट योर बुक्स. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल, शैल इज़ यूज फॉर द फर्स्ट पर्सन टू इंडिकेट फ्यूचर टाइम. इफ यू रिमेंबर फ्यूचर टेंस स्टूडेंट्स, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, आई टेल यू दैट वी हैव टू यूज़ अ हेल्पिंग वर्ब, अ मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, शैल एंड विल. ओके, एंड आई हैव टोल्ड यू दैट शैल इज़ यूज विद आई एंड वी, एंड द विल इज़ यूज विद अदर पर्सनल प्रोनाउंस. ओके, यू नो अबाउट फर्स्ट पर्सन, सेकेंड पर्सन एंड सेकेंड पर्सन, थर्ड पर्सन. ओके, एंड द फर्स्ट पर्सन इज, वॉट इज द फर्स्ट पर्सन, आई एंड वी, एंड यू कैन सी दैट हेयर इज रिटन शैल इज यूज फॉर द फर्स्ट पर्सन टू इंडिकेट फ्यूचर टाइम. यहाँ पहला रूल उन्होंने यही बताया है, पहला यूज़ यही बताया है कि शैल कहाँ पर यूज़ होता है, मोस्टली फ्यूचर टाइम को इंडिकेट करने के लिए फर्स्ट पर्सन के साथ हम शैल यूज़ करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, I shall go in a minute's time. We shall sing at the concert. Okay? So, this was the point one. Let's move towards forward. Point number two. Shall is also used in a specialized sense for the second and third person to indicate termination or to express a promise, threat or command. ओके स्टूडेंट्स, आप लोगों अपने माइंड से ये निकाल दें कि सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट पर्सन के साथ शैल यूज़ होता है. शैल कुछ कंडीशंस में सेकंड एंड थर्ड पर्सन के साथ भी यूज़ होता है. ठीक है, एंड वो कब यूज़ होता है, जब हमने इंडिकेशन करनी होती है किसी डिटर्मिनेशन की, और हमने जब एक्सप्रेस करना होता है किसी प्रॉमिस को, किसी थ्रेट को या कमांड को. अब डिटर्मिनेशन किसे कहते हैं, डिटर्मिनेशन कहते हैं किसी चीज़ का इरादा कर लेना. ठीक है, और प्रॉमिस क्या होता है, वादा करना. थ्रेट होता है किसी को धमकी देना, किसी को डराना. ठीक है, एंड कमांड होता है ऑर्डर करना. ठीक है, सो इन सब चीज़ों को एक्सप्रेस करने के लिए हम सेकंड पर्सन के साथ भी शैल यूज़ कर सकते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, यहाँ पर आप कुछ एग्जाम्पल एग्जाम्पल्स देख सकते हैं. यू शैल बी रिवॉर्डेड. Now, which type of sentence is this? It is a promise. उसे वादा किया जा रहा है ना कि तुम्हें इसका इनाम ज़रूर दिया जाएगा. ठीक है, आप ये लेकिन नोट करो, ये फ्यूचर टाइम में यूज़ हो रहा है और किसी टेंस में भी यूज़ नहीं हो रहा. लेकिन यहाँ पे आप हेल्पिंग वर्ब अगर पर्सनल प्रोनाउन देखें तो सेकेंड पर्सन है. सो प्रॉमिस की इंडिकेशन है, इसी वजह से यहाँ पर क्या है, हम लोगों ने शैल यूज़ कर दिया है यू के साथ भी. अगर आपसे कभी कोई पूछे कि यहाँ पर आई और वी तो है ही नहीं, फर्स्ट पर्सन तो है ही नहीं, सो वाई हैव वी यूज्ड शैल हियर, सो आप लोग यही एक्सप्लेनेशन दोगे कि क्योंकि यहाँ पर प्रॉमिस है, ये प्रॉमिस किया जा रहा है. ठीक है, सो इसी वजह से हमने यहाँ पर शैल को यूज़ किया. सेकेंड वन इज़, ही शैल बी पनिश्ड इफ़ ही कम्स लेट अगेन. उसको सज़ा दी जाएगी अगर वो अगली दफ़ा भी देर से आया. ठीक है, नाउ इट्स अ थ्रेट. अब यहाँ पर एक धमकी दी जा रही है ना, उस किसी चीज़ से डराया जा रहा है ना. ठीक है, सो हम लोगों ने ही के साथ भी यहाँ पर शैल यूज़ कर लिया.
यू शैल लीव द रूम एट वंस, तुम फौरन इस कमरे को छोड़कर चले जाओ। ठीक है, तो ये भी ऑर्डर दिया जा रहा है, कमांड है, ये हुक्म दिया गया है। सो दैट इज़ वाई हम लोगों ने यू के साथ शैल को यूज़ किया। हालांकि यू हमारा कौन सा पर्सन है, सेकंड पर्सन, एंड ही कौन सा था, थर्ड पर्सन। द न्यू लॉ शैल बी अफेक्टेड इन सेप्टेम्बर। अब यहाँ पे आप लोग अगर गौर करो सेंटेंस को, सो इट्स अ डिटर्मिनेशन, इरादा किया जा रहा है किसी चीज़ का। ठीक है, तो यहाँ पर इसीलिए हम लोगों ने शैल को यूज़ किया है। इरादा किस चीज़ का किया जा रहा है, द न्यू लॉ शैल बी अफेक्टेड इन सेप्टेम्बर, कि सेप्टेम्बर में जो हमारा न्यू लॉ है उसको लागू कर दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि उस पर अमल दरामद हो जाएगा, इरादा है ना। सो दैट इज़ वाई यहाँ पर शैल आ गया। सो अब हम आगे फॉरवर्ड देखते हैं। शुड इज़ नॉट ऑफन यूज एज अ पास्ट टेंस ऑफ फॉर्म ऑफ शैल, इसको आप अंडरलाइन कर लें। यूजुअली हमारे माइंड में होता है कि शैल की जो सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, यानी कि पास्ट टेंस फॉर्म ऑफ वर्ब है, वो शुड है। ठीक है, लेकिन वो कह रहे हैं कि ऑफन ये पास्ट टेंस फॉर्म में यूज़ नहीं होता है। ठीक है, बिकॉज इट हैज़ द स्पेशल मीनिंग ऑफ ऑब्लिगेशन डिज़ायरेबिलिटी, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ पास्ट टेंस फॉर्म में ही यूज़ हो, इसकी और भी मीनिंग है, इसका शुड का और भी मीनिंग है। फॉर एग्ज़ाम्पल, किसी ऑब्लिगेशन या डिज़ायरेबिलिटी पे हम इसको यूज़ करते हैं। ऑब्लिगेशन बोलते हैं सम टाइप ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िम्मेदारी होना किसी चीज़ की, एंड डिज़ायरेबिलिटी किसी चीज़ की ख्वाहिश ज़ाहिर करना। ठीक है, सो हम उसमें भी इसको यूज़ करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, वी शुड वर्क हार्ड, हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। ठीक है, वी शुड लिसन टू हिज मदर, हमें उसकी माँ की बात सुननी चाहिए। ठीक है, सो इस तरह के भी जो सेंटेंसेज होते हैं उसमें शुड यूज़ होता है। इट्स नॉट कंपल्सरी कि पास्ट टेंस फॉर्म ऑफ वर्ब में भी हम लोग जो हैं वो शुड को यूज़ करेंगे। ओके, मूविंग टूवर्ड्स फॉरवर्ड, इफ़ देर इज़ नो नीड टू कन्वे मीनिंग ऑफ ऑब्लिगेशन डिज़ायरेबिलिटी, द पास्ट टेंस फॉर्म ऑफ आई शैल गो शुड बी आई वुड गो रादर देन आई शुड गो। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और लेट मी एक्सप्लेन इट। अगर यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अगर आपके पास ऑब्लिगेशन डिज़ायरेबिलिटी को नहीं आपने शो करना, सो हम पास्ट टेंस फॉर्म जो होता है ना आई शैल गो का, वो आई शुड गो नहीं होता। जब हमने आई शैल गो, फॉर एग्ज़ाम्पल एक सेंटेंस है आई शैल गो, और उसका हमने पास्ट टेंस फॉर्म ऑफ वर्ब बनानी है, तो उसको हम आई शुड गो नहीं लिखेंगे, उसको लिखेंगे आई वुड गो। इट्स अ रूल, ओके। और ये रूल किस चीज़ का है, ये बेटा डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट का रूल है। ठीक है, एंड आप लोगों ने प्रीवियस क्लास में थोड़ा सा डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट्स को किया है। ठीक है, बट आपको भी बहुत सी चीज़ें हैं जो कि हम एक्सप्लेनेशन नहीं की गई थी इतनी सिक्स क्लास में, सो इंशाल्लाह हम सेवन क्लास में ज़रूर पढ़ेंगे। सो अपने माइंड में रखिए कि जब आपको फॉर एग्ज़ाम्पल किसी शैल वाले सेंटेंस को आप लोगों ने पास्ट टेंस में करना है, तो उसमें हम शुड यूज़ नहीं करेंगे, उसमें वुड यूज़ करेंगे। ठीक हो गया। नेक्स्ट, इसकी अभी आपके लिए जो है इतनी एक्सप्लेनेशन इनफ है। नेक्स्टली जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वाली एक्सप्लेनेशन है, इंशाल्लाह वेन एवर आई विल टीच यू अबाउट डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन, मैं आपको ये पॉइंट ज़रूर क्लियर करूँगी। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। शुड मे ऑल्सो बी यूज्ड to express a condition to mean in case of or in the event of something happening here, it means the same as the conditional if. Okay students, conditional sentences में जिसमें कोई condition होती है उसमें भी हम should use करते हैं। For example, should she feel nervous, encourage him. क्या वो nervous feel कर रही है, उसकी हौसला अफजाई करो। ठीक है, सो इस तरह के conditional sentences में भी हम should को use करते हैं। सो आई होप आपको शैल और शुड का जो है यूज़ और उसके बारे में अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो गई होगी। सो लेट अस मूविंग टूवर्ड्स फॉरवर्ड, विल एंड वुड। ओके स्टूडेंट्स, इफ़ यू रिमेंबर आई हैड टोल्ड यू दैट विल हम लोग यूज़ करते हैं, शैल मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट पर्सन के साथ, और विल हम लोग बाकी सब चीज़ों के साथ यूज़ करते हैं, बाकी सब पर्सनल प्रोनाउंस के साथ यूज़ करते हैं। सो लेट स्टार्ट। Just as shall is used for the first person to indicate future time, will is used for the second person and third person to express futurity. Same point जो मैंने अभी आपको बताया कि shall जो है वो first person को indicate करता है जिस तरह से future time में, तो future time में second और third person को जो है express करने के लिए, उसकी futurity को express करने के लिए हम लोग क्या use करते हैं, will use करते हैं। ठीक है, for example यहाँ पर कुछ examples हैं। You will go in 2 minutes time. He will play badminton this evening. They will come to my party. So you can see you is a second person. He and they is a third person. Okay? Okay. Next point is
Will is also used for the first person to convey the special meaning of a promise or a strong assertion. अब जिस तरह से ज़रूरी नहीं था कि फ़र्स्ट पर्सन के साथ ही शल यूज़ होता है, सेकेंड और थर्ड के साथ भी यूज़ हो सकता था, इसी तरह से ये ज़रूरी नहीं है कि सेकेंड और थर्ड पर्सन के साथ सिर्फ विल यूज़ होगा और फर्स्ट पर्सन के साथ विल यूज़ नहीं हो सकता. उसके लिए भी कुछ थोड़े से रूल्स हैं, ठीक है, जिसको हम लोग डिस्कस करने लगे हैं. एंड द रूल इज़ कि जब हम लोगों ने कोई स्पेशल मीनिंग होता है किसी प्रॉमिस का या किसी स्ट्रॉन्ग एजेशन का, जिस बात पे हमने बहुत ज़्यादा जोर देना है, तो उसके लिए भी हम विल का यूज़ करते हैं. फॉर एग्जांपल, आई विल हेल्प यू, डोंट वरी. सो नाउ यू कैन सी इट्स अ प्रॉमिस एंड आप देख सकते हो कि इस पे काफ़ी जोर दिया जा रहा है कि आई विल हेल्प यू, डोंट वरी, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ठीक है. सो विल का यूज़ इतना ही है. अब हम वुड की तरफ आते हैं. एंड वट इज़ द यूज़ ऑफ वुड नाउ? Yes. What is the past tense form of will and is used for the same purposes? अब इसका यूज थोड़ा सा ईजी है, ठीक है, शेल की तरह नहीं, उसमें थोड़े से कॉम्प्लिकेशंस थे. अब जो वुड है उसको मैं आप यहाँ पर आपके सामने लिखा है कि what is the past tense form of will? Will की past tense form means second form को हम क्या बोलते हैं? Would बोलते हैं, ठीक हो गया. And it is used for the same purposes. और ये सेम पर्पजेज के लिए यूज़ होता है. फॉर एग्जाम्पल, आई प्रोमिस्ड दैट आई वुड हेल्प हिम. सेम पर्पजेज कौन से हैं? प्रोमिस और अ स्ट्रॉन्ग एजर्शन, ठीक है. तो यहाँ पर भी देखें, आई प्रोमिस्ड दैट आई वुड हेल्प हिम, मैंने वादा किया था कि मैं उसकी मदद करूँगा. नाउ यू कैन सी इट्स अ पास्ट टेंस, वादा किया था, प्रोमिस्ड, ठीक है. सो ये पास्ट टेंस में चला गया. ही न्यू दैट ही वुड बी पनिश्ड, उसे पता था कि उसे सजा दी जाएगी, ठीक है. सो इस तरह के सेंटेंसेस में हम लोग जो है वुड को यूज़ करते हैं. इट इज़ यूज्ड इन पोलाइट कम्युनिकेशन, स्पेशली इन अ रिक्वेस्ट और इनविटेशन. और इसका एक और यूज़ होता है कि जब हमने किसी को इनविटेशन देना है या कोई रिक्वेस्ट करनी है या कोई बहुत ही रिक्वेस्ट और जो है इनविटेशन जो होता है बेटा, वो पोलाइट कम्युनिकेशन यानी कि बहुत ही पोलाइट सी जो है ना बात को, चीज़ को कहा जाता है, ठीक है. तो उस तरह के सेंटेंसेस में हम लोग वुड को यूज़ करते हैं. फॉर एग्जांपल, जब आपने रिक्वेस्ट करनी है, जब आपने इनविटेशन देना है किसी को, तब आप वुड यूज़ करोगे. नाउ हेयर आर द सम एग्जांपल्स. वुड यू प्ले द ट्यून प्लीज, ट्यून अगेन, इट्स अ रिक्वेस्ट नाउ, ठीक है. यहाँ पर देखें, ये रिक्वेस्ट है कि क्या तुम इस ट्यून को दोबारा से चला दोगे. वुड यू लाइक अ ड्रिंक, क्या आपको कोई ड्रिंक चाहिए. इट्स एन इनविटेशन. ओके स्टूडेंट्स, सो आई होप कि आप लोगों को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी शेल, शुड, विल और वुड की. एंड आप लोगों ने अब इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करना है, ठीक है. इन द नेक्स्ट वीडियो हम लोग इसकी एक्सरसाइज को करेंगे, थोड़ा सा अपने प्रीवियस कॉन्सेप्ट को रिवाइज करेंगे और एक्सरसाइज करेंगे. अंडरस्टूड? सो टेक केयर एवरी वन, अल्लाह हाफिज़.